Good afternoon, my dear students. Once again, welcome back to my online classes. I hope all of you are good and you are enjoying your online classes. So students, as you all know, yesterday we started this wonderful story, My Childhood, which is about the childhood of former President Dr. APJ Abdul Kalam. So in this story, he has told us how he spent his childhood and he shared his wonderful experiences with us. So yesterday we have done four paragraphs and I hope you understood all the parts. So today we will try to complete the story as much as we can. So let's start. Okay, so we have done the first part, second part, third part, fourth part, and it's time for fifth part. Okay, so in case if you have forgotten what we have learned so far, so I would suggest you to watch the first part, then watch this part. Okay, so pehle first part dekh lo, agar aapko confusion hai, if you have forgotten ki pehle kya hua, so I suggest you to watch first part. Okay, so let's start with the fifth part. But before we start fifth part, we have seen so far that ABJ Abdul Kalam has very secular in mind means he is a person who gives respect to all the religions, and he has Brahmin friends, although he was Muslim, but unke Brahmin friends hua karte the, and he has never discriminated between Hindus and Muslims. Wo sabko ek jaisa samajhte the, and he never ever thought ki wo alag Hindus alag hote hain ya Muslims alag hote hain. So he treated everybody equally. ओके, सो आगे भी हम इस स्टोरी में देखेंगे कि कैसे डिफरेंट रिलीजन की वजह से कुछ प्रॉब्लम्स भी होती हैं, बट आफ्टर एट द एंड ऑफ द स्टोरी एवरीथिंग गेट्स सेट. ड्यूरिंग द एनुअल श्री सीताराम कलन्यम सेरेमनी आर फैमिली यूज टू अरेंज बोर्ड्स विद ए स्पेशल प्लेटफॉर्म फॉर कैरिंग आइडल्स ऑफ लॉर्ड फ्रॉम द टेम्पल टू द मैरिज साइट situated in the middle of the pond called Rama Tirtha, which was near our house. Events from the Ramayana and from the life of the prophet were the bedtime stories my mother and grandmother would tell the children in our family. So here APJ Abdul Kalam is talking about the annual festival, annual ceremony ke bare mein wo baat karte hain. Wo kehte hain ki Shri Sita Rama Kalyanam ceremony होती है हर साल, और उसके लिए हमारी फैमिली बोट्स अरेंज किया करती है फॉर कैरिंग द आइडल्स, मूर्तियों को कैरी करने के लिए हमारी फैमिली बोट्स अरेंज किया करती है, सो दैट उन मूर्तियों को मैरिज साइट पे ले जाया जा सके जो कि हमारे घर के पास ही है, जिसका नाम है राम तीर्था, विच वॉज नियर देयर हाउस. सो APJ अब्दुल कलाम ये भी बताते हैं कि रात के समय जब घर के बच्चे सोते थे तो उनको हमारी मम्मी और हमारी दादियाँ रामायण से कहानी सुनाती थी, और हमारे प्रॉफिट मीन्स मुस्लिम्स में जो प्रॉफिट होते हैं प्रॉफिट मोहम्मद, उनके बारे में कहानी सुनाया करते थे उनकी दादी और उनकी मम्मी. ओके, सो आई होप यू अंडरस्टूड दिस वन. लेट्स गो टू द नेक्स्ट पार्ट. वन डे व्हेन आई वाज फिफ्थ इन द फिफ्थ स्टैंडर्ड एट द रामेश्वरम एलिमेंट्री स्कूल, a new teacher came to our class. I used to wear a cap which marked me as a Muslim, and I always sat in the front row next to Ramananda Shastri. Okay, so APJ Abdul Kalam अपने स्कूल लाइफ के बारे में याद करते हैं, एंड वो कहते हैं कि जब वो फिफ्थ क्लास में थे तो वो रामेश्वरम एलिमेंट्री स्कूल में पढ़ा करते थे, और उस स्कूल में एक नया टीचर आता है. A new teacher came to the school. तो वो बताते हैं कि मैं, जैसा कि मैं मुस्लिम हूँ तो आप जानते होंगे कि मुस्लिम्स जब नमाज़ पढ़ते हैं, और वैसे भी वो कैप लगाते हैं, मुस्लिम तब टोपी लगाते हैं, तो वो बताते हैं कि मैं टोपी पहना करता था और हमेशा अपने बेस्ट फ्रेंड के साथ रामचंद्र शास्त्री के बगल में बैठा करता था. वो अपने फ्रेंड के बारे में बताते हैं कि जो उनका फ्रेंड था रामचंद्र शास्त्री, वोर द सीक्रेट थ्रेड. ओके, सीक्रेट थ्रेड का मतलब जैसे कि प्रीस्ट होते हैं, ब्राह्मण फैमिली के बच्चे जो होते हैं, तो वो सीक्रेट थ्रेड या तो अपने हाथ में
कलावा पहनते हैं या फिर गले में रुद्राक्ष पहनते हैं, तो उससे ये पता चलता है कि जो बच्चा है वो ब्राह्मण फैमिली से बिलोंग करता है। सो द न्यू टीचर कुड नॉट स्टमक अ हिंदू प्रीस्ट सन सिटिंग विद अ मुस्लिम बॉय इन अकॉर्डेंस विद अ सोशल रैंकिंग एज द न्यू टीचर सॉ इट। आई वॉज आस्क्ड टू गो एंड सिट ऑन द बैक बेंच। आई फेल्ट वेरी सैड एंड सो डिड ब्राह्मणानंद शास्त्री। He looked utterly downcast as I shifted to my seat in the last row. The image of him weeping when I shifted to the last row left a lasting impression on me. So APJ Abdul Kalam बताते हैं कि जब नए टीचर ने हमें देखा कि मैं एक मुस्लिम फैमिली से बिलोंग करता हूँ और एक ब्राह्मण के साथ, नॉट ओनली ब्राह्मण जो है वो प्रीस्ट का लड़का है, पुजारी का लड़का है, मैं उसके साथ बैठा हूँ, तो ये बात नए टीचर को हजम नहीं होती है और वो मुझसे कहते हैं कि तुम उसके साथ नहीं बैठ सकते हो, यू आर मुस्लिम और तुम अलग कैटेगरी के हो, लोअर कैटेगरी के हो, तो तुम्हारी जगह पीछे है, फ्रंट में नहीं है। तो मेरे न्यू टीचर मुझसे कहते हैं कि तुम पीछे जाके क्लास में बैठ जाओ। सो मजबूरी में APJ अब्दुल कलाम सर को जाना पड़ता है पीछे और उनके फ्रेंड रामानंद शास्त्री को ये बात बहुत बुरी लगती है। ही सॉ हिज फ्रेंड गोइंग बैक एट द से रोज, तो उन्हें बहुत अच्छा लगता है और वो ये भी देखते हैं कि उनका फ्रेंड जो है वो रो रहा था उन्हें पीछे जाते हुए देखकर, सो ये देख के उन्हें बहुत ही ज़्यादा बुरा लगता है। सो सेवेंथ हम पैराग्राफ देखते हैं, उसमें क्या होता है। आफ्टर स्कूल वी वेंट टू अवर होम एंड टोल्ड रिस्पेक्टिव पेरेंट्स अबाउट द इंसिडेंट। लक्ष्मण शास्त्री समन द टीचर एंड इन आर प्रेजेंस टोल्ड द टीचर दैट ही शुड नॉट स्प्रेड पॉइजन ऑफ सोशल इनइक्वालिटी एंड कम्युनल इंटॉलरेंस इन द माइंड्स ऑफ इनोसेंट चिल्ड्रेन। सो स्कूल के बाद जब बच्चे अपने अपने घर जाते हैं, APJ अब्दुल कलाम और उनका फ्रेंड रमानंद शास्त्री, वो अपने अपने पेरेंट्स से ये सारे इंसिडेंट बताते हैं जो भी स्कूल में होता है। तो लक्ष्मण शास्त्री स्कूल के सीनियर, सो वो उस नए टीचर को बुलाते हैं, ही कॉल्ड द न्यू टीचर, और बच्चे भी वहाँ पे मौजूद होते हैं और टीचर से कहते हैं कि व्हाई आर यू डूइंग दीज थिंग्स, आप ऐसा क्यों कर रहे हो, आप बच्चों में पॉइजन क्यों स्प्रेड कर रहे हो, सोशल इनइक्वालिटी का भेदभाव बच्चों में क्यों पैदा कर रहे हो, ये तो काफ़ी गलत है, इट इज़ कम्युनल इनटॉलरेंस। कम्युनल इनटॉलरेंस मीन्स जैसे कि अलग अलग कम्युनिटी है, ब्राह्मण अलग कम्युनिटीज के हैं, मुस्लिम्स अलग कम्युनिटी के हैं, तो उनके बीच आप इनटॉलरेंस पैदा कर रहे हो, उनके बीच आप लड़ाई पैदा करना चाहते हो उनके छोटे माइंड्स में, बच्चों के माइंड में, विच इज़ टोटली रॉन्ग। सो ही ब्लंटली आस्क द टीचर टू ईदर अपोलोजाइज और क्विट द स्कूल एंड द आईलैंड। नॉट ओनली डिड द टीचर रिग्रेट हिज बिहेवियर बट द स्ट्रॉन्ग सेंस ऑफ कन्विक्शन लक्ष्मण शास्त्री कन्वीड अल्टीमेटली रिफॉर्म दिस यंग टीचर। सो टीचर से लक्ष्मण शास्त्री कहते हैं कि तुम्हें बच्चों के सामने या तो अपोलोजाइज करना होगा, बच्चों से माफ़ी मांगनी होगी, या तो स्कूल और उसके साथ साथ टाउन रामेश्वरम को भी छोड़ के जाना होगा। सो टीचर को अपनी गलती का एहसास होता है, उसे बहुत ही ज़्यादा पछतावा होता है ये सब करके, और बाद में वो अपनी गलती एक्सेप्ट भी करता है और आगे से वो बिल्कुल चेंज हो जाता है, उसका माइंड चेंज हो जाता है। नाउ ही इज़ नॉट लाइक अ पर्सन हु ट्रीट्स हिंदूज एंड मुस्लिम्स अनइक्वली। सो सोसाइटी में बहुत से लोग हैं जो कि अलग अलग ट्रीट करते हैं पीपल को, हिंदू है, मुस्लिम है, दलित है, ऊंच है, नीच है, बट देर आर सम पीपल हु ट्रीट एवरीबडी एज ह्यूमन। ओवरऑल हम तो पहले ह्यूमंस हैं, सबसे बड़ा रिलीजन इन माय आईज इज ह्यूमैनिटी, ह्यूमैनिटी से बड़ा कोई रिलीजन नहीं है। ओके सो जैसे कि आप देख सकते हो इस फोटो में, आई ऑलवेज सैट इन फ्रंट रो नेक्स्ट टू रामानंदन शास्त्री। आप देख सकते हो उसके APJ अब्दुल कलाम के सारे फ्रेंड्स, आप उनके स्टाइल से भी, हेयर स्टाइल और मतलब अपीयरेंस से आप देख सकते हो कि ये ऑर्थोडॉक्स ब्राह्मण फैमिली से बिलोंग करते हैं, पूरे ब्राह्मण लग रहे हैं ये लोग, और उनके बीच में एक मुस्लिम लड़का बैठता है, तो काफ़ी ज़्यादा यूनिक वो एक्सपीरियंस करते हैं। ऑन द होल द स्मॉल सोसाइटी ऑफ रामेश्वरम was very rigid in terms of segregation of different social groups. However, my science teacher Shiva Subramanya Iyer, though an orthodox Brahmin with a very conservative wife, was something of a rebel. He did his best to break social barriers so the people from varying backgrounds could mingle easily.
He used to spend hours with me and would say, Kalam, I want you to develop so that you are on par with highly educated people on the big cities. Okay. तो यहाँ पे एपीजे अब्दुल कलाम अपने टाउन रामेश्वरम के बारे में बताते हैं. वो कहते हैं कि रामेश्वरम वॉज वेरी रिजिड इन टर्म्स ऑफ सेग्रीगेशन ऑफ डिफरेंट सोशल ग्रुप्स. अलग अलग ग्रुप्स के बारे में रामेश्वरम में भी जैसे लाइक एवरीवेयर अलग अलग ग्रुप्स के बारे में रिजिडिटी थी. लेकिन उनके जो साइंस टीचर थे शिव सुब्रमण्यम अरियर, उनका वो भी एक ऑर्थोडॉक्स फैमिली से थे. तो बच्चों, ये ऑर्थोडॉक्स का मतलब होता है, ऑर्थोडॉक्स मीन समबडी हु फॉलोज द ओल्ड ट्रेडिशंस एंड कस्टम्स. तो जो ब्राह्मण होते हैं वो पुराने कस्टम्स और रीति रिवाजों को अभी भी फॉलो करते हैं जो कि हज़ारों साल पहले से चली आ रही है. सो इनके जो साइंस टीचर थे अय्यर सर, वो भी एक ऑर्थोडॉक्स फैमिली से बिलोंग करते थे. और उनकी वाइफ जो थी वो बहुत ही ज़्यादा कंजर्वेटिव थे. कंजर्वेटिव का मतलब होता है जो पुराने ख्यालात वाला होता है, जो जो जिसकी सोच पुरानी होती है, जो बदलना नहीं चाहता. वॉज समथिंग ऑफ अ सोशल. ओके, तो वो उनके जो सर थे उन्हें ये पसंद नहीं था कि लोग आपस में भेदभाव करें, लोग हिंदू या मुस्लिम या फिर अलग अलग कास्ट की वजह से एक दूसरे से भेदभाव करें. उनका ये मानना था कि वी ऑल आर इक्वल, हम सब एक जैसे हैं. देर शुड बी नो डिफरेंस इन द सोसाइटी. सोसाइटी में सब एक जैसे होने चाहिए, आपस में सब एक दूसरे से मिंगल करें विदाउट एनी हेजिटेशन. सो APJ अब्दुल कलाम से उनके साइंस वाले सर अय्यर सर काफ़ी बात किया करते थे, घंटों बात किया करते थे. और कहते थे कि कलाम, आई वॉन्ट यू टू डेवलप सो दैट यू आर द पार विद हाईली एजुकेटेड पीपल ऑफ द बिग सिटीज. मैं चाहता हूँ कि तुम डेवलप हो, मैं चाहता हूँ कि तुम ग्रोथ करो, मैं चाहता हूँ कि तुम प्रोग्रेस करो, ताकि तुम भी फ्यूचर में हाईली एजुकेटेड पीपल के साथ बैठ सको बड़े शहरों में. ओके, नेक्स्ट पैराग्राफ हम देखते हैं. वन डे इन्वाइटेड मी टू हिज होम फॉर अ मील. हिज वाइफ वॉज हॉरिफाइड इन आइडिया ऑफ अ मुस्लिम बॉय बीइंग इन्वाइटेड टू डाइन इन हर स्पिरिचुअली प्योर किचन. सो एक दिन बताते हैं अब्दुल कलाम साहब कि उनके टीचर साइंस टीचर अय्यर सर ने घर पे बुलाते हैं, ओके, फॉर अ मील, खाने के लिए घर पे बुलाते हैं. तो उनकी वाइफ को ये सुन के बहुत ही ज़्यादा हॉरीफाइड, शी गॉट हॉरीफाइड में सुने, बहुत ही ज़्यादा डर लगता है, बुरा लगता है कि एक मुस्लिम लड़का उनके घर पे आएगा, उनके किचन में खाना खाएगा जो कि पूरी तरीके से प्योर किचन है. लाइक एज यू ऑल नो बच्चों की ब्राह्मण मोस्टली नॉन वेजिटेरियन नहीं होते, वो नॉन वेजिटेरियन से काफ़ी ज़्यादा दूर भागते हैं. और ऑब्वियसली मुस्लिम जो होते हैं वो नॉन वेज खाते हैं. तो जनरली पहले के लोग मुस्लिम्स को स्पेशली ब्राह्मण दे डोंट यूज टू इन्वाइट देम बिकॉज उन्हें ऐसा लगता था कि उनका जो है वो लाइक ऑर्थोडॉक्स फैमिली की उनका जो है वो किचन अशुद्ध हो जाएगा और ऐसा वैसा कुछ भी. सो उनकी वाइफ को बहुत ही ज़्यादा बुरा लगता है क्योंकि वो नहीं चाहती कि कोई भी मुस्लिम फैमिली का लड़का उनके घर पे खाने के लिए आए. ओके, सो शी रिफ्यूज टू सर्व मी इन हर किचन. शिव सुब्रमण्यम अय्यर वॉज नॉट perturbed, nor did he get angry with his wife, but instead served me with his own hands and sat down beside me to eat his meal. Okay, so जो सर की साइंस वाले सर है, ये सर की जो वाइफ थी, उन्होंने खाना देने से बिल्कुल मना कर दिया, साफ इनकार कर दिया. और ये देख के सुब्रमण्यम सर को बुरा नहीं लगा, वो डिस्टर्ब नहीं हुए, वो सैड नहीं हुए और वो गुस्सा भी नहीं किए अपनी वाइफ पे, बट वो चुपचाप बैठ गए और उन्होंने मुझे अपने हाथों से खाना खिलाया और मेरे पास बैठ गए अपना खाना खाने के लिए. हिज वाइफ वॉच्ड अस फ्रॉम बिहाइंड द किचन डोर. आई वंडर्ड वेदर शी हैड ऑब्जर्व एनी डिफरेंस इन द वे आई एट राइस, ड्रैंक वाटर और क्लीन द फ्लोर आफ्टर द मील. सो जब मेरे सर और मैं साथ में खाना खा रहे थे, वो मुझे खाना खा रहे थे, तो मैंने देखा कि उनकी वाइफ जो है शी वॉज नोटिसिंग अस, वो हमें ऑब्जर्व कर रही थी. और मैं ये सोचता हूँ कि क्या उनकी वाइफ ने ये कुछ ऑब्जर्व किया, कुछ डिफरेंस फील किया, क्योंकि जैसे मैं खाना खा रहा था, जैसे मैं पानी पी रहा था, जैसे मैंने खाना खाने के बाद ज़मीन साफ की, तो क्या उनकी वाइफ को कुछ अलग लगा? मैं भी तो वैसा ही खाना खाता हूँ जैसे सब खाते हैं, जैसे मेरे सर खाते हैं, जैसे दूसरे मेरे ब्राह्मण फ्रेंड्स खाते हैं. हम दोनों में क्या डिफरेंस है? वी ऑल आर सेम, हम लोग एक ही जैसे खाना खाते हैं ना. तो सर की वाइफ ने मुझे खाना देने से क्यों मना किया?
सो व्हेन आई वाज लीविंग हिज हाउस सर शिवा सुब्रमण्यम अय्यर इनवाइटेड मी टू जॉइन हिम फॉर डिनर अगेन नेक्स्ट वीकेंड ऑब्जर्विंग माय हेजिटेशन ही टोल्ड मी नॉट टू गेट अपसेट सेइंग वंस यू डिसाइड टू चेंज द सिस्टम सच प्रॉब्लम्स हैव टू बी कन्फर्टेड सो मैंने अपना खाना ख़त्म किया और अपने घर जाने लगा मैं अपने घर जाने के लिए रेडी होने लगा सो सुब्रमण्यम सर मुझसे कहते हैं मुझसे मिलते हैं कि कलाम यू हैव टू कम अगेन फॉर डिनर नेक्स्ट वीकेंड अगले हफ्ते वीकेंड में तुम्हें दोबारा घर पे आना है एंड ऑब्जर्विंग माई हेजिटेशन मैं मना कर रहा था उनको कि सर नहीं मैं नहीं आऊँगा क्योंकि आज जो भी हुआ वो देख के उन्हें अच्छा नहीं लगा तो वो मना कर रहे थे तो वो उनके सर कहते हैं दैट नॉट टू गेट अपसेट बेटा अपसेट मत हो क्योंकि जब तुम डिसाइड करते हो कि तुम्हें कुछ चेंज करना है या टू चेंज द सोसाइटी तब ऐसे छोटे मोटे प्रॉब्लम्स का सामना तो करना ही पड़ता है When I visited his house the next week, Shiva Subramanyam Iyer's wife took me inside her kitchen and served me food with her own hands. So, एक अच्छी बात हम ये देखते हैं कि जब अगली बार वीकेंड में एपीजे अब्दुल कलाम अपने सर के घर जाते हैं तो इस बार इनकी वाइफ उन्हें खुद किचन में बुलाती है और अपने हाथों से खाना सर्व करती हैं ओके सो इट वॉज़ अ ग्रेट थिंग दैट ऐसे ही सोसाइटी में चेंज होता है आप जब सोसाइटी में कुछ चेंज करना चाहते हो तो छोटे मोटे चैलेंजेस तो आपको फेस जाहिर सी बातें करने पड़ेंगे बिकॉज द सोसाइटी इज़ लाइक दिस हमेशा से सोसाइटी को जैसा सिखाया गया उसे चेंज करने में थोड़ा टाइम तो लगेगा ही ओके नाउ लेट्स सी द नेक्स्ट पार्ट देन द सेकेंड वर्ल्ड वॉर वॉज ओवर एंड इंडियाज फ्रीडम वॉज इमिनेंट Indians will build their own India, declared Gandhiji. तो अब ए पी जे अब्दुल कलाम वर्ल्ड वॉर की बात करते हैं और कहते हैं कि वर्ल्ड वॉर अब ख़त्म हो गई और उसके साथ साथ इंडिया भी फ्री कंट्री हो गया इंडिया इज़ नाउ फ्री सो ये 1947 की बात कर रहे हैं जब इंडिया फ्री हो गया था एंड द होल कंट्री वॉज फिल्ड विद अनप्रेसिडेंटेड ऑप्टिमिज्म आई आस्क माई फादर फॉर परमिशन टू लीव रामेश्वरम स्टडी एट द डिस्ट्रिक्ट हेडक्वार्टर्स इन रामनाथपुरम सो देश आज़ाद होने के बाद पूरे देश में खुशी की लहर थी एवरीबडी देर वॉज पॉजिटिविटी एवरीवेयर ऑप्टिमिज्म था हर जगह लोग खुश थे क्योंकि वो अब कैद में नहीं है वो आज़ाद हैं तो मैंने भी अपने पापा से परमिशन ली ए पी जे अब्दुल कलाम आस्क्ड हिज फादर टू लीव रामेश्वरम फॉर स्टडिंग इन अ डिस्ट्रिक्ट हेडक्वार्टर ऑफ रामनाथपुरम ओके सो ए पी जे अब्दुल कलाम आगे पढ़ने के लिए सिटी जाना चाहते थे उन्होंने अपने पापा से परमिशन लिया दैट ही वॉन्ट्स टू गो टू रामनाथपुरम फॉर फर्दर स्टडीज इस फोटोग्राफ में आप देख सकते हो कि ए पी जे अब्दुल कलाम सर अपने साइंस टीचर सुब्रमण्यम अय्यर के साथ शिवा सुब्रमण्यम अय्यर सर के साथ खाना खा रहे हैं और उनकी वाइफ उन्हें खुद खाना परोस रहे हैं विच इज़ सच अ ग्रेट थिंग कि वाइफ ने पहले मना किया उन्हें खाना नहीं खिलाया बट नेक्स्ट टाइम जब उन्होंने देखा तो वो खुद चेंज हो गए सो ही टोल्ड मी एज इफ Thinking aloud, Abul, I know you have to go away to grow. Does the seagull not fly across the sun alone without a nest? He quoted Khalil Gibran to my hesitant mother, Your children are not your children. They are the sons and daughters of life's a longing for itself. They come through you, but not from you. You may give them your love, but not your thoughts, for they have their own thoughts. So last paragraph में बहुत ही important line APJ Abdul Kalam के father कहते हैं कि father tells him that Abul like Abul means Abdul Kalam को Abul कहते हैं you know that I know you have to go away to grow. मुझे पता है कि तुम बाहर जाना चाहते हो पढ़ने के लिए और it is good thing also because अगर तुम्हें बढ़ना है अगर लाइफ में कुछ अचीव करना है तो ज़रूरी है कि आप अपने घर का कंफर्ट छोड़ के मेहनत करने के लिए बाहर निकलें सो वो लाइन कोट करते हैं वो कहते हैं कि डज द सीगल नॉट फ्लाई अक्रॉस द सन अलोन विद विदाउट अ नेस्ट सो वो एक बर्ड सीगल एक बर्ड है जो कि काफ़ी दूर फ्लाई करती है विच इज़ फ्लाई अक्रॉस द सन विदाउट हैविंग अ नेस्ट सो विदाउट हैविंग अ नेस्ट इस लाइन से वो कहना चाहते हैं कि जैसे बर्ड्स होते हैं वो अपना घर छोड़ के
दूर दराज जाते हैं डिस्कवरी के लिए, नई चीज़ों को तलाश करने के लिए, वैसे तुम्हें भी अपना घर जाना होगा। अब वो खलील गिब्रान की बात करते, मेरी हेजिटेंट मदर से, मेरी मम्मी मना कर रही थी, मेरी मम्मी नहीं चाहती थी कि मैं बाहर जाऊँ। सो वो मम्मी से बताते हैं कि योर चिल्ड्रेंस आर नॉट योर चिल्ड्रेंस, तुम्हारे बच्चे सिर्फ तुम्हारे नहीं हैं, दे आर सन्स एंड डॉटर्स ऑफ लाइफ लॉन्गिंग फॉर इट सेल्फ। वो कुदरत के, वो प्रकृति के, वो लाइफ के भी बच्चे हैं, एंड दे केम थ्रू यू, तुम्हारे बच्चे तुमसे पैदा हुए हैं, बट दे हैव देयर ओन जर्नी, दे हैव देयर ओन डेस्टिनेशन, उनका एक अलग मंजिल है, उनकी एक अलग चाह है। यू मे नॉट गिव देम योर, यू मे गिव देम योर लव, आप अपने बच्चों को अपना प्यार तो दे सकते हो, बट यू शुड नॉट गिव देम योर थॉट्स, अपने थॉट्स मत दो, ओके, फॉर दे हैव देयर ओन थॉट्स, क्योंकि बच्चों के पास उनकी खुद की थिंकिंग होनी चाहिए। आप बच्चों को अपनी थिंकिंग दे के मजबूर नहीं करिए, उन्हें खुद से एक्सप्लोर करने दीजिए, उनको खुद से जानने दीजिए कि वो क्या सही है और क्या गलत है। सो दैट्स इट फॉर दिस स्टोरी, स्टोरी में इतना ही था, एंड इट्स लास्ट इट्स रिटन एपीजे अब्दुल कलाम। इफ़ यू डू नॉट नो द फुल फॉर्म, इट्स अबुल पाकिर जैनुल आबदीन अब्दुल कलाम। सो यहाँ पे स्टोरी ख़त्म होती है। क्वेश्चन आंसर्स आपने, आई होप कल कुछ जो मैंने क्वेश्चन आंसर्स दिए थे वो आपने किए होंगे, एंड टुडे आई वुड लाइक टू गिव आंसर्स ऑफ दोज क्वेश्चंस एंड अलॉन्ग विद सम अदर क्वेश्चंस। सो ये हमारा लेसन कंप्लीट हो गया है आज, एंड इट्स वंडरफुल लेसन, वी हैव टू लर्न लाइक सो मेनी थिंग्स, हमने कितनी सारी चीज़ें सीखी इस वंडरफुल लेसन से। एंड वंस अगेन आई वुड सजेस्ट यू टू बाय दिस बुक विंग्स ऑफ फायर एंड मेक हैबिट ऑफ रीडिंग। ज़रूरी नहीं है बच्चों की हम अपने स्कूल की ही बुक्स पढ़ें, अभी तो लॉकडाउन है एंड यू मे हैव अ लॉट ऑफ टाइम, काफ़ी ज़्यादा फ्री टाइम है आपके पास। सो इंस्टेड ऑफ जस्ट सिटिंग इन फ्रंट ऑफ टीवी, कंप्यूटर एंड मोबाइल फोन, वाई नॉट टू चूज बुक्स। सो दैट्स इट फॉर स्टूडेंट्स फॉर इट टूडे। आई होप यू ऑल लाइक द लेसन, आई होप यू लाइक माई वीडियोज ऑल्सो। थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग दिस वीडियो टिल हियर। सी यू ऑल अगेन इन द नेक्स्ट वीडियो।